टू पाकिस्तानी रिएक्शन चैनल। आज की वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। एक और पार्क की तरफ हम बढ़ने वाले हैं। ये है जी मैजिक पैराडाइज पार्क और ये जी है कोमला पे। कोमला पे कोमला से जितना प्यार हमें बांग्लादेश से कोमला सिटी से मिल रहा है ना, हाँ। कहीं से नहीं मिल रहा, क्योंकि हर एक सब्सक्राइबर जो है हमें कहता है कि लव फॉर कोमला, लव फॉर कोमला। तो ये उन लोगों के लिए, आप लोगों ने हमें ये प्यारी वीडियो सजेस्ट की है, हाँ। और ये एक पार्क है, मेरे ख्याल से बच्चों के लिए भी है, एडल्ट्स के लिए भी है। बहुत ज्यादा खूबसूरत पार्क है, थंबनेल से लग रहा है। और कोमला के लोगों के लिए, बांग्लादेश के लोगों के लिए इस वीडियो को 1000 लाइक्स पे पहुंचाना चाहिए। बिल्कुल, 1000 लाइक्स पे पहुंचा रहे हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जो है सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, अच्छा सा कमेंट भी करें। और ये जिस चैनल की वीडियो है वो है वेरोमैन गाइड। ओरिजिनल वीडियो का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये जो है कोमला सिटी में है ये पार्क, बहुत ज्यादा जबरदस्त पार्क बने, हमने वाटर पार्क पे किया। अगर आपको वो वीडियो देखनी है वो भी हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगी। तो ये है आज की वीडियो। तो चलिए जी बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं। और हाँ, अपडेट करने से पहले आपको मैं एक बात बता दूं कि हमने जो है पाकिस्तानी रिएक्शन 2.0 चैनल बनाया है, हाँ। वहां पर भी आपको अमेजिंग कंटेंट मिलेगा, अमेजिंग रिएक्शन वीडियोस मिलेंगी। तो अगर आपको चैनल का लिंक चाहिए, चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां से हमारे चैनल को जो है लाइक सब्सक्राइब करें, सपोर्ट, वहां से आपको अमेजिंग कंटेंट मिलेगा। एक्ट्रेस, ट्रेलर, रिएक्शन, हर एक चीज पे आपको रिएक्शन मिलेगा। जल्दी से जाए लिंक पे जो है क्लिक करें और सब्सक्राइब करें। और एक दूसरी बात, बांग्लादेश के सॉन्ग पे भी बनाएंगे, बांग्लादेश के सॉन्ग पे भी बनाएंगे। तो जल्दी से जाए हमारे दूसरे चैनल को विजिट करें और लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए अब आते हैं वीडियो पर। वेरोमैन गाइड কুমিল্লার কোটবাড়িতে ম্যাজিক প্যারাডাইজ পার্কটি কুমিল্লা জেলার সবচেয়ে বড় ও সুন্দর অ্যামিউজমেন্ট পার্ক হিসেবে পরিচিতি লাভ করেছে। মনোরম পরিবেশে পার্কটিতে ছোট বড় সব বয়সী দর্শনার্থীদের জন্য রয়েছে নির্মল বিনোদনের ব্যবস্থা। ঢাকা হতে এই পার্কটিতে একদিনে ঘুরে আসতে পারবেন। ভ্রমণ দেখেন আজকের আয়োজনে, চলুন জেনে নিই ম্যাজিক প্যারাডাইজ পার্কে কি আছে, কি করবেন, কিভাবে যাবেন, খরচ ও অন্যান্য প্রয়োজনীয় সকল দরকারি তথ্য ও পরামর্শ। সাবস্ক্রাইব করুন ভ্রমণ গাইড, আর পাশে থাকা বেল আইকনে ক্লিক করে ভ্রমণ গাইডের পরবর্তী দারুণ সব ভিডিও সবার আগে দেখতে পারবেন। বিদেশি কার্টুন ডিজনির আদলে তৈরি ম্যাজিক প্যারাডাইজ পার্কের প্রস্তরটি বেশ আকর্ষণীয়। দৃষ্টিনন্দন এই পার্কে আছে 20টিরও অধিক রাইড, ওয়াটার পার্ক, ডাইনোসর পার্ক, পিকনিক স্পট এবং রেস্টুরেন্ট। ম্যাজিক প্যারাডাইসের ঠিক সামনে তিনটি ডাইনোসর বাদ্যযন্ত্র বাজিয়ে স্বাগত জানাতে ব্যস্ত। ডাইনোসর গুলোর ভঙ্গিমা দেখে ছোট বাচ্চারা খুব আনন্দ পায়। প্রবেশ তোরণের ডান দিকে আছে টিকিট কাউন্টার এবং বাঁদিকে কার পার্কিং ব্যবস্থা রয়েছে। পার্কের ভেতরে প্রবেশ করলেই একটি সুউচ্চ ফেরিস হুইল বা নাগরদোলা রয়েছে। নাগরদোলা থেকে আরো ডান দিকে এগিয়ে গেলে কৃত্রিম লেকের পারে সুদৃশ্য ম্যাজিক প্যারাডাইস লেখাটি চোখে পড়ে। আর এই লেকের পাশেই রয়েছে ম্যাজিক প্যারাডাইস পার্কের অন্যতম আকর্ষণ। ছাড়া ঢাকা থেকে ট্রেনে করে সহজে কুমিল্লা যাওয়া যায়। সুবর্ণা এবং সোনার বাংলা এক্সপ্রেস ট্রেন বাদে চট্টগ্রামগামী প্রায় সকল ট্রেনই কুমিল্লা রেলওয়ে স্টেশনে থামে। আর ঢাকা হতে কুমিল্লা পর্যন্ত জনপ্রতি ট্রেনের টিকিটের ভাড়া 90 থেকে 250 টাকা পর্যন্ত। কোটবাড়ি মোড় থেকে ম্যাজিক প্যারাডাইজ পার্ক যাবার অটোরিকশা বা সিএনজি পাওয়া যায়। কোটবাড়ি মোড় হতে ম্যাজিক প্যারাডাইজ পার্ক পর্যন্ত জনপ্রতি সিএনজি বা অটোরিকশার ভাড়া 30 টাকা। ভাড়ার ব্যাপারে দরদাম করে নিতে পারেন, কারণ ভ্রমণকারী দেখলেই এরা ভাড়া কমাতে চায় না। দ্য লস্ট ওয়ার্ল্ডের পাশে টিলার উপর একটি রেস্টুরেন্ট রয়েছে। সেখানে বিভিন্ন ধরনের চাইনিজ ও বাংলা খাবারের সাথে সাথে বেশ কিছু প্যাকেজ পাওয়া যায়। এসব প্যাকেজের কোনো একটি নিতে জনপ্রতি 200 থেকে 300 টাকা খরচ হবে। এছাড়া যদি পার্কের বাইরে খেতে চান তবে আপনাকে অন্তত কুমিল্লা বিশ্ববিদ্যালয় এলাকায় আসতে হবে। বিশ্ববিদ্যালয়ের গেটের বিপরীত পাশে বেশ কিছু খাবারের হোটেল রয়েছে। ঢাকা থেকে চাইলে একদিনেই কুমিল্লার বিভিন্ন দর্শনীয় স্থান ঘুরে আসা যায়। তাই ম্যাজিক প্যারাডাইজ পার্ক দেখার সাথে সাথে কাছাকাছি অবস্থিত শালবন বিহার, ময়নামতি জাদুঘর, নবশালবন বিহার ও কুমিল্লা বিশ্ববিদ্যালয় ঘুরে দেখতে পারেন। এছাড়া হাতে সময় থাকলে কুমিল্লা শহরে অবস্থিত ধর্মসাগর দিঘি কিংবা ময়নামতি ওয়ার সিমেন্ট্রি দেখে যেতে পারেন। মেরে খেয়াল সে পার্ক কে সাথ সাথ কুমিল্লা কি বিউটি ভি দিখাই গে কি ওয়াহ পর জো হ্যায় আপকো মনুমেন্ট ভি দেখনে কো মিলেগা কুছ জো হ্যায় টেম্পল ভি এক দিখাইয়া গেয়া ওয়াহ পর জো হ্যায় ওয়াহ পর আপকো মিলেগা হ্যাঁ মতলব কাফি সারে রেলওয়ে স্টেশন রেলওয়ে স্টেশন দিখাইয়া গেয়া
इसमें जो एक बात बताई गई है जो कि कमेंट बॉक्स में भी हमें ज्यादा मिले कि यार हम हर एक चीज को ऑटो कहते हैं, इसमें जो है ज्यादा जहाँ पर जो यहाँ पर रिश्के होते हैं जो तो वहाँ पर उसको सीएनजी कहते हैं। तो इसमें जो है ज्यादातर लोग जो है हमें कमेंट बॉक्स में बताते हैं सीएनजी एक ऑटो है, मतलब उसमें जो है वो चेंजेस है। पार्क की बात करें तो पार्क तो बहुत ज्यादा अमेजिंग है, बहुत खूबसूरत पार्क है, बड़ा पार्क है। एंट्रेंस जो है बहुत ज्यादा खूबसूरत है, जिस तरह एडवेंचर बनाया गया तो मेरे ख्याल से बच्चों के लिए बहुत ज्यादा अट्रैक्शन की जो है वो हो सकता है। और इसका प्राइस जो है मेरे ख्याल से खाने पीने के लिहाज से 200 टका बताया गया है कि 200 टका पर हेड, मेरे ख्याल से 200 टका जो है आप यहाँ पर जो है वहाँ पर आपको कोल्ड ड्रिंक और साथ में राइस और चीजें मिलेंगी। बहुत ज्यादा मैजिक पार्क का बोटिंग जो है वो डायनासोर वहाँ पर लगाया गया, काफी अच्छे थे बच्चों के अट्रैक्शन के लिए। और वाटर पार्क भी मतलब साथ साथ बनाया गया था, मतलब स्विमिंग पूल था, स्लाइड था, बच्चों को। ये मतलब वाटर पार्क मतलब बच्चे यहाँ मतलब बहुत ज्यादा खुश होते हैं पानी सही। और मुझे लगता है की ये बच्चों के लिए बनाए, डिज्नी है ना तो छोटे छोटे झूले बनाए हुए थे और जिसमें घोड़ सवारी थी वो घूमने वाला, सही बात है। नहीं नहीं मतलब बच्चों को देख के बनाया गया, मेरे ख्याल से एडल्ट्स भी जो है अगर बड़े भी है तो वो भी आके एंजॉय करें, एंजॉय कर सकते हैं, बच्चों के साथ जरूर आएंगे। इसमें ये बताया गया है कि मतलब ये डिज्नी से कार्टून जो है वहाँ उससे मुतासर होकर मतलब ये बनाया जो है डिज्नीलैंड, डिज्नीलैंड से जो है वो एक तरीके से कॉपी करके यहाँ पर बनाया गया है। बहुत ज्यादा खूबसूरत पार्क है और इसमें जो है आने का जो है पार्क तक पहुँचने का जो हमें जो है सफर दिखाया गया, रेलवे स्टेशन में दिखाया गया जो है, वो ब्रिज दिखाई गई, बहुत ज्यादा बड़ी ब्रिज थी, काफी बड़ी ब्रिज, बहुत ज्यादा जो है अमेजिंग था टूर। और कोमला पर हमने रिएक्शन भी किया हुआ है, कोमला सिटी हमें ज्यादा जो है पसंद आई है, और एक जो है वहाँ पर जो साइकिल का जो है राइड वो भी दिखाया गया है, साइकिल पे जो पीछे बैठा गई है। तो ये थी कोमला के लिए, कोमला के लोगों के लिए, बांग्लादेश के लोगों के लिए। आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको ये पार्क पसंद आया अच्छा, हमें तो बहुत ज्यादा पार्क जो है पसंद आया, बहुत खूबसूरत एक वाटर पार्क जो है बहुत ज्यादा खूबसूरत था, और ये पार्क जो है मैजिकल पैराडाइज बहुत ज्यादा जो है खूबसूरत, नाम भी भाई मैजिक है। हाँ हाँ नाम भी मैजिक है और जो है हमें लगा भी मैजिक, बिल्कुल बहुत जबरदस्त काम किया हुआ है। और पार्क जितने भी बने उसमें जो है आपकी बात की ग्रीनरी होती है, फिर उसमें पार्क बना देते हैं उसकी खूबसूरती जो है और भी बढ़ जाती है। हाँ तो बहुत ज्यादा अमेजिंग पार्क था। तो मजीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, एक अच्छा सा कमेंट करें। चलिए मिलते हैं आपसे एक और अमेजिंग वीडियो में, अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।